আসানসোল রেলওয়ে ডিভিশনে কর্মরত ক্যাসবেল চারচাকা চাকা গাড়ির চালকেরা দেখা করলেন রবিবার তৃণমূল শ্রমিক নেতা রাজু রাজুওয়ালিয়ার সাথে তারা তাদের সমস্যার কথা তুলে ধরেন এদিন তৃণমূল শ্রমিক নেতার সামনে চালকদের অভিযোগ ঠিকাদার তাদের ন্যায্য মজুরি দিচ্ছে না উপরন্ত পিএফ গ্র্যাচুইটি ও মেডিকেল সুবিধা থেকেও বঞ্চিত রয়েছেন তারা তৃণমূল শ্রমিক নেতা রাজু আলুওয়ালিয়া এ বিষয় জানান যদি কুড়ি তারিখের মধ্যে চালকদের ন্যায্য মজুরি ও সরকারি সুবিধে না দেওয়া হয় তাহলে ডিআরএম অফিস ঘেরাও করার হুমকি দেন তিনি रेलवे जो जो पेमेंट रहता है कॉन्ट्रेक्चुअल जो वर्कर है उसको भी एक पेमेंट का जो निर्धारित सीमा है जो सीमा को ये लोग जो है पार कर दिए हैं जो गाड़ियों के मालिक हैं ये हमारे ड्राइवरों के साथ धोखाबाजी कर रहे हैं हम लोग बीस तारीख से डी गेट के बाहर अगर हम लोग का ड्राइवर का उनको जो सेंट्रल के अधीन जो है केंद्र सरकार के अधीन जो ड्राइवर का कॉन्ट्रेक्चुअल पेमेंट है अगर उनको नहीं मिलेगा 24 घंटा काम काम चलाना कराना नहीं चलेगा ई एस देना होगा छुट्टी का पैसा देना होगा अगर ऐसा नहीं होगा तो 20 तारीख से हम लोग डीआरएम गेट के बाहर जितना भी ड्राइवर हैं पश्चिम बंगाल जिला में हम लोग सारे ड्राइवरों को लेकर जो अस्थाई अस्थाई ड्राइवर हैं उनको लेकर हम लोग देंगे और जब तक हम लोग की मांगे पूरी नहीं होगी हम लोग धरना पर बैठे संजय यादव नाइन्टी नाइन न्यूज बांग्ला असानसोलारा देख सी नाइन न्यूज बांग्ला बोदला वो